हेलो दोस्तों, आज हम मल्टी सॉकेट का कनेक्शन करेंगे। ये कनेक्शन खोल लेते हैं। ये दो टर्मिनल हैं, इसमें हम जोड़ देंगे। इसमें हम मेन लाइन का कनेक्शन कर देंगे। उसके बाद से लॉक को बंद कर देंगे अच्छे से। अब 2 पिन का कनेक्शन करते हैं। हमारा मल्टी पावर सॉकेट बनकर तैयार हो गया। देखिए कैसे ग्लो कर रहा है बल्ब।